क्या हमने कभी गौर किया कि दर्जा हरारत की शिद्दत ग्लेशियर का पिघलने का सबब बनी, लेकिन दर्जा हरारत की शिद्दत और इजाफा क्यों हुआ? कभी हमने ये सोचा कि बारिशों की कसरत की वजह क्लाइमेट चेंज था, मगर हमने कभी ये गौर किया कि क्लाइमेट कंट्रोल कौन करता है, किसके इख्तियार में है? जब ज़लज़ला आता है तो हम कहते हैं कि टेक्टोनिक प्लेट्स के हिलने की वजह से ज़लज़ला आया, लेकिन कभी हमने ये गौर किया कि ये टेक्टोनिक प्लेट्स यानी ज़मीन की जो तनाबें हैं, किसके हुक्म से फरिश्ते खींचते